दोस्तों चाइना वाले ये काम कर दिन का लाखों रुपए कमाते हैं। यहाँ पर एक पाइप रखा था चाइना वालों ने, उसमें बहुत सारी मछलियाँ आ जाती है, इसलिए जल्दी से इस मछलियों को निकालने लगते हैं ताकि ये लोग इसको बेचकर लाखों रुपए कमा सके एक दिन का। तालाब में बर्फ जम जाने की वजह से यहाँ पर कोई भी मछली नहीं पकड़ पा रहा था, इसलिए चाइना वालों ने यहाँ पर पाइप लगा दिया और मछलियाँ खाना उसमें डाल दिया। जो मछली खाना खाने आती थी उसके बाद ये लोग फंस जाती थी। ऐसे ही चाइना वालों ने एक और दिमाग लगाया और इस जाल के अंदर एक गोश्त डाल दिया। गोश्त खाने के लिए जो मछली आती थी जाल में फंस जाती थी। जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं जाल में कितना ज्यादा मछली और सांप आ चुका है। जैसा आपको पता होगा चाइना में तो मछली के साथ सांप भी खाया जाता है। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ कि चाइना में सांप भी खाया जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज्यादा सांप और मछली आ चुका है।